तमाम तर इकदाम की निगरानी कर रहे हैं। तो उनका यही कहना है कि फिलहाल जो है सैलाबी सूरत हाल की कोई ऐसी इतला नहीं है कबायली लोगों को जो। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पानी जो है वो आगे की तरफ जो वो ले जाता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आगे भी बंदा जो है वो चला जाता है। तो हिफाजती तदबीर जो है वो इख्तियार करनी पड़ती है। तो हिफाजती इकदाम जो है वो मुकम्मल किए जा रहे हैं और लोगों को इस हवाले से सख्त मुश्किलात का सामना है। हम भी जो है अपने नाज़रीन को लम्हा ब लम्हा जो है वो ये बताते जा रहे हैं कि ये सूरत हाल जो है वो पैदा हो जा रही है। मजीद इस तरह से सूरत हाल